स्पोर्ट्स फेस्टिवल आम खास मैदान पर सुरू आए मगैं अठरा दिवसपसन रे तीन तीन वाजता माला घरी जाए लग सर्वप्रथम मैं एक खुलासा करू इच्छित तो, कि प्रस्तावना जे अपने मित्र आते छत्रपति संभाजी महाराज छत्रपति शिवाजी महाराज डॉक्टर बाबा साहेब आंबेडकर सुरेश ना जे लोक त्यांचं नाव घेऊन राजनीती करतात त्यांच्यापेक्षा जास्त आदर द्यावा महापुरुषांचा कर आणि माझा विरोध तुम्ही एका नावासाठी नाही आहे पण हे नाव घेऊन आज देशामध्ये फक्त त्या नावाच्या राजनीती ज्या प्रकारे करण्यात येत आहे त्याचा मी विरोध करतो आणि मला ते अधिकार आहे डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी जे संविधान दिलेलं आहे त्या संविधानाचा उपयोग करून आज सकाळी जेव्हा या कार्यक्रमामध्ये यायचं होतुद्दीन साहेब आले होते मी घराच्या बाहेर आल्यानंतर मी बघितलं की बहिर भाई आणि एक दामिनी पथक जे पोलिसांचं चार पथक आहे त्यांची एक बॅन उभी होती महिला पोलिसवाले उभे होते आणि मी विचारलं की हे गाडी कशासाठी तर एक महिला आहे जिचा परिवारातले कोणी नातेवाईकांनी त्याला मारले आणि ती माझ्याकडे आली पण माझ्या स्टाफने पथकला बोलवले पुढे आलो तर माझ्या ऑफिसच्या समोर कलेक्टर ऑफिसच्या समोर कमीत कमी एक शंभर दिवस आशा वर्कर्सचे जे महिला आहे

जीज़ी जीज़ी विश्वास है कि बाजू में लोकसभा कि वे प्लेटफॉर्म अपन थोड़ा अभी किसी को भी भूख नहीं लगी तो, मत थे थे। तो लोगों का जो विश्वास है लोगों का जो भरोसा है 2014 से लेकर 2024 आ गया इन 10 सालों के अंदर मैंने क्या काम किया है क्या नहीं किया है क्या करना चाहिए था ये सब आप सोशल मीडिया के जरिए आप देखते हैं भाषण लोकसभा के अंदर होता है तो तुरंत आपके पास भी वो भाषण आप अपने मोबाइल के ऊपर देख सकते हैं ये सोशल मीडिया का इम्पैक्ट जरूरत है इसी थे, आज में आज मैं जब गाँव के अंदर जाता था तो दो के अंदर लोग मेरा नाम भी सही तरीके से बोल नहीं पाते थे जो गांव के लोग रहते थे महिला रहती थी शेतक़री, किसान ये लोग मेरा नाम भी सही तरीके से आज जब मैं अपनी गांव के अंदर जाता हूँ तो सबसे पहले वो मुझे बोलते हैं कि जलील साहब मुझे भाषणी आई थी व्हाट्सएप पर फेसबुक पेज पर मजा एक सम्मान अपने तांत्रिक कामगार संघटना मैं वाट कि 30-35 वर्ष जाए मी पत्रकार हो तो लोकमत लग जास्त चांगल रीति ने कोई प्रसिद्धि पत्र प्रेस रिलीज आना चाहिए प्रेस जहिरुद्दीन साहब तो जहिरुद्दीन साहब जब ऑफिस के अंदर आते थे तो जितने भी रिपोर्टर्स थे हम इंतजार में रहते थे कि वो फैसिलिटीज हमारे हाथ में लग जाए जाएगा क्योंकि हमको उसमें बस तो तो मेहनत करने की जरूरत नहीं रहते थी वैसे के वैसे ही दो हजार सोलह के अंदर मैं भी जहीर भाई के रिटायरमेंट के कार्यक्रम के अंदर मौजूद था और एक ऐसी सोच होती है कि आपका रिटायरमेंट जब हो जाता है उसका तो अपने आप को बूढ़ा महसूस करने लगता है कि अब तो मैं रिटायर हो गया अब क्या काम कर ये वाहिर एक ऐसा शख्स है जो रिटायरमेंट के आठ साल के बाद और जवान होते जा रहे थे और एक्टिव होते जा रहे हैं और ये तला मैं समझता हूँ कि जहीन भाई को मुझे भी सिखाना चाहिए क्योंकि दस साल के अंदर तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं थोड़ा सा थक गया हूँ इतने सारे लोगों के मसले इतने सारे लोगों के विषय लेकर और जिस तरह की आज राजनीति से मैं गुजर रहा होता हूँ जहाँ जहाँ मुझे रोकने की कोशिश की जाती कि मेरे पास फंड नहीं आना चाहिए अगर फंड नहीं आया तो मैं काम नहीं करूंगा काम नहीं करूंगा तो लोगों की नाराजगी रहेगी लोगों की नाराजगी रहेगी तो दोबारा अगर मैं खड़े रहा तो लोग तो मुझे वोट नहीं करेंगे लेकिन उसके बावजूद भी पैसे कहां से और कैसे निकालना है ये करना मैं अच्छी तरह से समझ चुका हूँ तो जितना काम मैं समझता हूँ कि पिछले पाँच साल में एज अ ऑफ़ पार्लियामेंट आपका खासदार इस हैसियत से मैंने किया है आगे मुझे पता नहीं है कि क्या होगा घर लेकिन मुझे खुशी इस बात की रहेगी कि जब आप जालना रोड से गुजरेंगे वहाँ पे और देखेंगे कि एक 400 सौ बेड का तो हॉस्पिटल वहाँ पर बनकर खड़ा हुआ है तो उस वक्त आपको ये एहसास होगा और शायद हो सकता है कि आपके बच्चे आज से दस बीस साल बाद ये कहेंगे कि हमारे जिले का एक खासदार था उसके लिए चार सौ बेड का हॉस्पिटल बनाया मैं आज इतने सारे केसेस में अदालत के अंदर मैं लड़ रहा हूँ कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स के साथ जो नाइंसाफी होती थी आज हर जगह पे हर सरकारी डिपार्टमेंट के अंदर कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स लगाया जा रहा है किसी को भी नहीं लिया जा रहा ठेकेदार अधिकारी दोनों की मिली भगत से ना उनका पी जमा होता है ना ई एस आई सी जमा होता है पगार मिलती है नहीं मिलती है कोई मांगने के लिए गए ठेकेदार कहता है कि कल से आना नहीं अधिकारी के पास जाओ तो अधिकारी कहता है कि तेरा नाम तो हमारे पास है ही नहीं तो ऐसे हालात के अंदर ये जो तो कामगार है इनके खिलाफ इनके साथ काम खड़े रहे मैंने पूरे अपने जिले के जितने भी सरकारी अधिकारी आपका खुद का भी एमएससीडीसी का भी ऑफिस पूरी जानकारी हासिल किया कि कितने कर्मचारी कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर है किसका पीएफ जमा होता है किसका नहीं जमा होता वो बंद करा वो बंद करा तो ये जब पूरे कुत्ते मेरे सामने आए मैंने औरंगाबाद बेंच और हाई कोर्ट के अंदर इसी उच्च न्यायालय के अंदर मैंने एक रिट पिटिशन फाइल किया एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन फाइल किया और मैंने पूरे आग्रह समेत बताया कि महानगर पालिका के अंदर 1200 कर्मचारियों में से कितने लोगों के पी जमा किए जाते हैं ईएसआईसी e का पैसा जोन उनका अधिकार है वो जमा कराया जाता है या नहीं जाता है ये देने के लिए तैयार ही नहीं थे क्योंकि वहाँ के अधिकारी भी उस ठेकेदार के साथ पार्टनर बने हुए हैं जब महीने का छह करोड़ रुपए का बिल निकलता है उनके पगार का, तो कितना किसके हिस्से में जाता है ये भी मैं अच्छी तरह से जानता हूँ और दुर्भाग्यवश कहना चाहता हूँ सिर्फ अधिकारियों के पास ही नहीं जाता है इस जिले के इस शहर के लोक प्रतिनिधियों के पास भी वो हिस्सा जाता है इससे बड़ी दुर्भाग्य की बात होनी सकती है कि मेहनत मजदूर करेगा ये कामगार करेगा और दलाली कोई और उठाएगी जिस दिन मैंने हाईकोर्ट के अंदर ये पी आर एल फाइल किया है उसके तीसरे दिन पी एफ ऑफिस में कुछ ठेकेदार के खिलाफ नॉन बिलेबल वारंट इशू या सिर्फ उस पी के डर की वजह से अगर हमने कार्रवाई नहीं करी तो ये खासा हमको लोग करके अदालत के अंदर खड़ा करेंगे घाटी का हो ग्रामीण इलाके के, के सरकारी अस्पताल हो मैं लॉ डिग्री नहीं लिया मैं लॉयर नहीं हूं मैं वकील नहीं हूं लेकिन मैं खुद पिछले डेढ़ साल से मैं वकील बनकर अदालत हाईकोर्ट के अंदर मैं खुद खड़े रहता हूँ लड़ने के लिए कि यहाँ पर यह अस्पताल के अंदर ये डॉक्टर नहीं है ये नर्सेस नहीं है और आज उसका नतीजा यह हुआ है कि मेडिकल के जितने महाराष्ट्र के अंदर हॉस्पिटल है सरकारी अस्पताल है उनके लिए जब पोस्ट भरने का एडवर्टाइजमेंट निकला पूरे महाराष्ट्र के अंदर दस हजार पांच सौ पोस्ट जब निकले तो उस सर्कुलर के ऊपर उस नोटिफिकेशन के ऊपर लिखा था इंपीआई नंबर 47 ऑफ 2001 सैयद इम्तियाज जलील वर्सेस गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र के इस आदेश से आपको इस बात का तो अभिमान होना चाहिए कि वो साढ़े दस हजार लोग जब नौकरियों के ऊपर लगेंगे शायद वो रिटायरमेंट तक याद रखेंगे कि औरंगाबाद जिले का एक खासदार था जिसकी वजह से हमें नौकरी मिली है तो जितना मैं कर सकता हूं उतना किया हूं जहीन भाई ने जैसे ही मुझे बताया कि आपका एक कार्यक्रम वहाँ पे थाने के अंदर लेना है और मुख्यमंत्री साहब का वक्त चाहिए उन्होंने एक लेटर दिया मैंने वो लेटर की अभी इमीडिएट तस्वीर निकाला फ़ोटो खींचा उसकी और मेरे सहयोगी श्रीकांत शिंदे साहब को भेजा सीएम साहब के जो पी एस है साहब उनको भेजा तो मुझे यकीन है कि आपको वो वक्त ज़रूर मिलेगा सिर्फ तो इतना कहना चाहता हूँ जही भाई आपने कहा कि मेरे दोस्त है वो अच्छे हैं तो दोस्त लेकिन जहाँ ठोकना है वहां पर तो छोड़ता नहीं तो लोग परेशान रहते हैं कि आगे साथ में भी रहता है लेकिन जब ठोकना रहता, रहता है तो ठोक तो ये मेरा कर्तव्य है क्योंकि लोगों ने मुझे चुनकर इसी बात के लिए दिया है कि आप सच की आवाज बनो आप जो मजबूर है जो जिनकी आवाज कभी वहाँ तक नहीं आज वो आवाज पहुंचा रहे आपको कितने सारे लोगों ने बताया होगा दो हजार चौदह के अंदर जब मैं हमदार बना तो एम आई एम का दो हजार उन्नीस के अंदर फिर वही नारा लगाया गया कि पैसे पैसे, पैसे का हे पाईदे, हे पाईदे का भगवा पैसे। देखिए राजनीति ऐसी होनी चाहिए जब चुनाव आता है तो आपका एक राजनीतिक पक्ष होना चाहिए कोई गलत बात नहीं है लोकतंत्र तो इसी से बना हुआ है लेकिन जब चुनकर आ जाता है कोई भी आमदार और कोई भी खासदार था। तब ना तो उसका पक्ष रहना चाहिए ना उसकी जात रहनी चाहिए ना उसका कोई धर्म आज कभी सोचा है आपने इसी जिले के एक गांव के अंदर जब बहुत सारे गांव वाले मेरे पास आए बड़े बुजुर्ग लोग थे गांव के और वो मेरे पास जब आए तो कोई बोलने के लिए तैयार नहीं था मैं समझ गया कि ये मुझसे कुछ कहना चाहते हैं लेकिन थोड़ा सा झटक रहे हैं बोलने के लिए मैंने उनको बताया कि आप बताइए मैं आपका खासदार हूँ आपका क्या है तो उन्होंने मुझसे ये मांग की कि हमें हमारे गांव के अंदर राम मंदिर बनाना है और राम मंदिर बनाने के लिए आपके खासदार निधि के अंदर से हमें फंड चाहिए

क्रीड़ा विद्यार्थियों के लिए इसलिए लड़ रह रहा था कि हमारे बच्चों के लिए एक अच्छा मौका मिले मैं ग्राउंड्स के लिए गार्डन्स के लिए हॉस्पिटल्स के लिए लड़ता हूँ तो असल के लिए लड़ता हूँ और शायद यही बात है यही वजह है कि दो से दो हजार उन्नीस का आपने काम देखा था तो दो हजार उन्नीस के अंदर सोचा कि आदमी इतना बुरा नहीं है जितना बताया गया है चलो दे देते हैं अब दो हजार चौबीस का पता नहीं है कि क्या होगा लड़के अगर रिटायर भी हो गया तो जहीर भाई के साथ ज्वाइन हो जाएंगे <laughs> आप लोगों के जो भी मुद्दे हैं मसाइल है पेंशन का एक बड़ा इशू है आपका मेजोर का एक बड़ा इशू है यकीन जो आप के जो था तो जो के अंदर जो अधिवेशन लेना चाह रहे हैं आपका उसमें अगर वो लोग के रखिए के साथ क्लैश नहीं होगा

साढे तीन हजार करोड़ रुपया बहुत बड़ा पैसा है साढ़े तीन हजार करोड़ रुपया एक स्कीम के लिए आना सिर्फ एक जिले के लिए आप सोचिए आप मेरी मदद लिए क्योंकि जिस मकसद से आपने ये संगठना बनाए हैं कि आप मेहनत करें लोगों की शिकायतें दूर करें जहां से शिकायत आए उसे दूर करें साढ़े तीन हजार करोड़ रुपए एक तरफ आ जा हैं ऊपर का ऊपर भी है तो टेंडर निकाल लिया गया है किसी लोक प्रतिनिधि से ये पूछा नहीं गया किसी से भी नहीं साहब मेरे जिले के अंदर कौन से काम है कौन से लोग शिकायत लेकर आते हैं क्या काम करना चाहिए मैंने कलेक्टर ऑफिस की मीटिंग के अंदर ये कि क्यों साढ़े तीन हजार करोड़ रूपये केंद्र सरकार से हम लेकर आ रहे हैं कम अज कम हमसे पूछ थे कि इस गांव के अंदर इस तालुके अंदर ये ये शिकायतें आती है इसको दूर किया जाए में गणी -गणी गणी के सब पर। पैसा किसका है अपने ही जिले के ऊपर खर्च होना है जितना मेरे पास आता है वो जानकारी वो जानकारी अगर आप मुझे और देते रहे तो सबको ठीक करके साढ़े तीन हजार करोड़ रुपए एक तरफ आ रहा है और तो जो हमारी डीपीडीसी की मीटिंग होती है उस डीपीडीसी मीटिंग के अंदर है तो ये लड़ाई की जा रही है कि हमको मीटिंग के अंदर से चालीस करोड़ रुपए दिया जाए मैंने उसी मीटिंग के अंदर इस बात तो का विरोध किया हिसाब बताओ कहा खर्च करने वाले फिर जिले के जो चालीस करोड़ रुपए की तो मांग कर रहे हैं आपको भी मालूम है क्या होता है कहां जाता है थोड़ी मदद मेरी कर दी आप भी मजबूत हो जाएंगे और आप लोगों को जो भाग भाग के जाना पड़ता है आप लोगों को सामना करना पड़ता है पब्लिक का सामना जो है कोई अधिकारी नहीं करता कोई मंत्री नहीं करता है कोई लोक प्रतिनिधि नहीं करता है लोगों का गुस्सा आपके ऊपर होता है अगर आप थोड़ी मदद करेंगे बताओ मुझे कि कहाँ सही हो रहा है कहाँ गलत हो रहा है और फिर देखिएगा के कैसे हैं ये हम सबको मिलकर करने की जरूरत है और सिर्फ एक विभाग की बात नहीं कर रहा हूँ सिर्फ एक विभाग के बारे में नहीं बात कर रहा हूँ कितने सारे डिपार्टमेंट्स के अंदर कितने सारे आज मुझे खुशी इस बात की है कि हजारों जो कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स है ये कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स का पीएफ का पैसा शुरू हुआ है तो पीएफ के कमिश्नर ने मुझसे कहा है कि सर सिर्फ आपके डर की वजह से आज कॉन्ट्रैक्टर आता है और कहता है कि ये लोग ये कामगार का पीएफ का पैसा ले लो हमारे पता कितने सालों से ये पैसा बंद पड़ा हुआ है बस आप लोगों का क्या आप लोगों का साथ आप लोगों का आशीर्वाद रहेगा तो लड़के और लड़के आप लोगों के जितने भी मच्छे हैं उसको पूरा करने की कोशिश करेंगे एक बार फिर से जाते जाते मैं इतना कहना चाहूँगा कि मेरी मजबूरी थी कि मैं जिस वक्त के ऊपर आना चाहिए उस वक्त पे नहीं पहुँच सकाउ में मैं भी आपके परिवार का सदस्य थे तो मुझ पर ज़्यादा नाराज मत होते मैं और भी आते रहूँगा बार बार आते रहूँगा नहीं भी जिनका आया तो मैंने कहा है कि नहीं महीने आए हैं मेरे साथ जुड़ जाना चाहिए तो बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का करना